लोग जो महबूब से ज्यादा मोहब्बत अपनी मोटरसाइकिल से करते हैं, वो गली के कोनों और चौराहे में खड़े होकर किसी का पीछा नहीं करते और ना ही किसी पर कमेंट करते। वो निकल जाते हैं अपनी मोटरसाइकिल से पहाड़ों के सफर पर। राइडर होना कोई सड़क पर रेस करना नहीं है, अपनी रेस में दौड़ना और अपने अलग रास्ते बनाना है।